तो दोस्तों हमने एक कैरियर का कंप्रेसर खोल दिया है। इस कंप्रेसर के अंदर पानी चला गया था तो हमने इसके सारे पार्ट अलग कर दिए हैं और आप देख सकते हैं कंप्रेसर के बैक साइड में हमने बल्ब लगा रखा है जिसकी हीट से इसकी मोटर के अंदर का पानी सूख सके। तो दोस्तों हम ऐसे मैकेनिकल काम करते रहते हैं, तो ऐसे मैकेनिकल की जानकारी के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।